ये साइन सन्नी लियोनी। मैं कहना चाहता हूँ, मैं ना बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता हूँ। सन्नी तू क्यों झूठ बोल रहा है? तू तो चौराहे पे 5-5 रुपए में जूते सिलता है। पागल है क्या? मेरा भांडा क्यों नहीं, कल जो ट्रेन में 2-3 ताली बजा के बोल रहे थे ए देना, वो आजकल जो है टिकटॉक पे आके मुजरा करना स्टार्ट कर दिए हैं। मतलब कोरोना वायरस की वजह से ट्रेन क्या बंद हुआ, ये लोग जो है अपना टिकटॉक को जो है प्लेटफॉर्म मान के यहाँ पे हंगना शुरू कर दिया। तो शुरू करिए आज का वीडियो। हेलो गाइस, ये देखो सन्नी कैसे खूंद रही है यार, वहाँ से इसे बचाओ। अरे गाइस क्या करूं, मुझे लोगों ने मीठा कह के मेरी जान ले ली है। मैं यहाँ से सन्नी नहीं यार, ऐसे मत कर यार सन्नी। अबे वो स्प्राइट पी के नशा करने वाली औरत, तुमको खुद को जो है सनी लियोन बताने में जो है शर्म ना आ रहा? नहीं शर्म ना आ रहा है? कुछ तो शर्म कर लो। लड़का है वो। क्या? नहीं क्या बोल रहा है? हाँ बे, ओवर एक्टिंग की छठे औलाद लड़का ही है वो। ओ भाई मारो मुझे, मारो मुझे, मारो नहीं ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। अरे छोड़ भाई, फिर भी इन लोगों को सपोर्ट तो कोई नहीं करते होंगे ना, 2-3 फॉलोअर ही होंगे यार इन लोगों का। यार सुकून यार, पीस। तो सिलेंडी के औकात में रह ले, 3 लाख फॉलोअर होने जा रहा है इसका। ऐसा ना हो जाए बिना दी। नहीं मतलब हम लोग यहाँ पे 5-6 घंटे मेहनत करके 5-6 बार रीटेक मार के इतना मेहनत करके एक वीडियो बनाते हैं 6 मिनट का, और ये लोग जो है 10-12 सेकंड में आके चित्तर फैला के वीडियो बना के खुद को जो है टिकटॉक स्टार बोलते हैं। नहीं चल क्या रहा है ये? 1 मिनट मुझे बता दो कोई। शर्म करो, भगवान से डरो, भोसड़ी वालों, भगवान से डरो, कुछ अच्छा करो लाइफ में। बर्तन धोने के एक फायदे हैं, हाथ ना साफ हो जाता है बर्तन धोते धोते। और क्या, यही तो फायदे होते हैं बर्तन धोने के, इसलिए मैं बर्तन धो। अबे चरस गांजा फूकने वाली औरत, अबे साले तभी मेरा मतलब चरस गांजा फूकने वाले लड़के, मैंने तुमको बोला था कि पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दो, IAS बनो, लेकिन नहीं, तुमको तो टिकटॉक खोल के मोंटे रॉय को ही कॉपी करना था। लो भुगतो अब साले। छी ये क्या वल्गर हरकत है यार। मतलब यार कुछ लाइक्स के लिए यार, कुछ लोगों के अटेंशन पाने के लिए ये क्या यार, मतलब यार जेंडर ही चेंज कर दो क्यों? नहीं यार, हम लोग यहाँ पे क्या करने आए हैं? नहीं एक बात बताओ, नहीं तुम लोगों के यहाँ पे मुजरा देखने आए हैं? नहीं कुछ एंटरटेनमेंट के लायक कुछ है तो करो यार। नहीं सुबह सुबह तुम लोग उठ जाते हो 2 मेगापिक्सल के कैमरा लेके चित्तर फैलाने, यार कुछ अच्छा काम करो, कुछ अच्छे वीडियोस बनाओ। नहीं तुम लोगों को मुजरा ही करना है यार। वाह भाई वाह, क्या दुनिया आ गया है। यहाँ पे लड़के लोग यहाँ पे लड़की बन रहे हैं लाइक्स के चक्कर में, और लड़की लोग जो यहाँ पे बॉडी पार्ट दिखा के लाइक यहाँ पे इकट्ठा कर रहे हैं। वाह भाई वाह, यही देखने को बाकी रह गया था। नहीं यार दुनिया वालों, कोरोना वायरस से तो लड़ लोगे, बट इन सारे भूतियों से कैसे लड़ोगे? मतलब यार बिक गया है यार, ये लोग लाइक के चक्कर में पूरा बिक गया है, कुछ नहीं हो सकता अब। अबे वो लोग अपना काम कर रहे हैं ना, तू भी अपना काम करना होती है कहीं का, अपना वीडियो कंटिन्यू कर। अबे अजय देवगन के पान के थूके हुए पिचकारी साला, मतलब ऐसा एक बंदा तभी करता है जब जो है वो स्कूल लाइफ में भी सिंगल हो, कॉलेज लाइफ में भी सिंगल हो, होल लाइफ सिंगल हो, और खुद को सेटिस्फैक्शन देने के लिए जो है यहाँ पे ये सब हरकत करते हैं और खुद को जो है सेटिस्फाइड करते हैं। नहीं ये देखने के बाद मेरा जो है एक ही बात है, आवाज नहीं है, मुझे माफ कर दे आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दे, मैं इस दुनिया से छुट्टी चाहता हूँ। आप ये सब करने के बाद भी ये जो है इस तरह से भीख मांगते हैं कि हम लोग तो छोटे यूजर हैं, तो हम लोगों को क्यों आप लाइक करेंगे? आप जो है फैसू रियाज इन सबको लाइक करेंगे, हम लोग को लाइक नहीं करेंगे। अबे बोतली को, भोपाड़ी को, भूतनी के अगर अच्छे कंटेंट बनाओगे तो सब लाइक करेंगे। पहले हक दोगे फिर लाइक मांगोगे, ऐसे शोभा नहीं देता ना मेरे भाई लोग। नहीं ऐसे नहीं होता ना यार। अरे शर्म करो। तो बस भाई लोग आज के लिए बस नहीं। तो दोस्तों अगर तो वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों प्लीज़ यार घर से कोई मत निकलना यार प्लीज़, ये लड़ाई हम लोगों का है। तो अगले 21 दिन तक आप टिकटॉक चलाइए, पबजी खेलिए, यूट्यूब देखिए, जम के जो है जो मन वो कीजिए, इंजॉय कीजिए, बट जो है बाहर मत निकलिए प्लीज़। और हाँ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं पूरा कोशिश करूँगा आपको जो पर डे एक वीडियो दे के एंटरटेन करने के लिए और इन्जॉयमेंट देने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए बाय। और हाँ सावधान रहे और सतर्क रहे।